कहानी जीतने का मतलब। एक गांव में राहुल नाम का लड़का रहता था। उसके पिताजी एक मामूली मजदूर थे। एक दिन राहुल के पिताजी उसको अपने साथ शहर ले गए। उनको एक मैदान साफ करने का काम मिला था जिसमें एक दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन होना था। राहुल मैदान देखकर बहुत खुश हुआ। उस दिन उसे भी दौड़ने का शौक चढ़ गया। जब यह दोनों गांव लौटे तो राहुल ने अपने पिता से जिद की कि हमारे गांव में भी दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन होना चाहिए। राहुल के पिता ने गांव के प्रधान के सामने यह सुझाव रखा। कुछ ही दिनों में प्रतियोगिता की तैयारी शुरू हो गई और आसपास के सभी गांव के बहुत सारे बच्चे दौड़ में हिस्सा लेने के लिए आ गए। राहुल के दादाजी सब शांति से देख रहे थे। हालांकि प्रतियोगिता बहुत कठिन थी, लेकिन राहुल ने ठान रखा था कि उसे जीतना ही है। सीटी बजते ही सारे प्रतिभागी रेस लाइन की तरफ दौड़ने लगे। कड़क धूप और पथरीले रास्ते को पार करते हुए राहुल ने रेस जीत ली। पूरा मैदान तालियों से गूंज उठा। राहुल की एक के बाद एक जीत का सिलसिला शुरू हो गया। राहुल के दादाजी मन ही मन यह देखकर बहुत दुखी होते थे। एक दिन दादाजी ने राहुल के लिए एक खास दौड़ का आयोजन किया। दौड़ के नाम पर राहुल खुशी खुशी मैदान में आया। दादाजी ने उससे कहा, बेटा, हर रेस में जीतने के अलग अलग तरीके होते हैं, सोच समझकर दौड़ना। राहुल को कुछ समझ नहीं आया। आसपास के सभी गांव के लोग दौड़ प्रतियोगिता देखने आए थे। राहुल ने देखा कि इस प्रतियोगिता में उसके अलावा केवल 2 ही प्रतिभागी थे। हमेशा की तरह सीटी बजते ही राहुल रेस लाइन की तरफ दौड़ा। वह लाइन तक पहुंचने ही वाला था कि उसने देखा कि बाकी के दोनों प्रतिभागियों ने अभी तक दौड़ना भी शुरू नहीं किया है। राहुल ने देखा कि एक प्रतिभागी लंगड़ा है और दूसरा प्रतिभागी अंधा। मैदान में चुप्पी छाई हुई थी। राहुल अपनी जगह पर वापस गया और दोनों प्रतिभागियों के हाथ पकड़कर धीरे धीरे उन्हें रेस लाइन तक साथ में लेकर आया। तीनों प्रतिभागियों ने एक साथ रेस लाइन को पार किया। यह देखकर पूरा मैदान तालियों की गूंज से भर उठा। राहुल के दादाजी बोले, आज मुझे यकीन हो गया है कि तुम असली विजेता हो। सीख, जीवन की हर रेस में जीतना ही जरूरी नहीं होता है। धन्यवाद दोस्तों। कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा और लाइक करें, और हाँ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।